the choices you made, would you make them again, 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 again? गाइस Realme X प्राइस अनाउंसमेंट के बाद सबको लगा था 17,000 रुपये ज़्यादा हो गया। सच बोलूँ तो मुझे लगा था 16 से 17 के बीच में इसका प्राइस होगा और मैंने डिसाइड भी कर लिया था कि मैं इसे परचेज़ करूँगा और इसका अनबॉक्सिंग भी करूँगा। Is it you told, did you believe in love? गाइस फिर आ गया Redmi K20 एंड K20 के प्राइस अनाउंसमेंट के बाद सब लोगों ने अपना ओपिनियन बदल दिया Realme X के बारे में। गाइस मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Redmi K20 ओवर प्राइस्ड है। पावरफुल स्नैपड्रैगन 730 6GB रैम, बट दूसरी तरफ 64GB स्टोरेज भी आपको मिलेगा 22,000 रुपये में। तो आपको डिसाइड करना है आपको कौन से डिवाइस के लिए जाना है। जहाँ तक मेरी बात है, जब तक मैं पर्सनली कोई फ़ोन यूज़ नहीं कर लेता तब तक उसके बारे में टिप्पणी नहीं देता। फिलहाल मेरे पास है Realme X और क्या X फैक्टर्स है इसमें, चलिए देखते हैं। तो गाइस डब्बे में आपको मिलेगा वूक चार्जर 3.0, एक टाइप सी केबल, फाइनली सिम इजेक्टर टूल, डॉक्यूमेंट्स, गाइड बुक, हार्ड केस एंड एक अमेजिंग दिखने वाला स्मार्टफोन। गाइस प्राइस अफोर्डेबल है, फ्लैगशिप प्रोसेसर तो नहीं मिलेगा आपको, बट कई फ्लैगशिप फीचर्स देखने को मिल जाएगा Realme X में। एंड गाइस मैंने पोलर वाइट कलर पिक किया है क्योंकि ब्लू, ब्लैक, रेड से पक गया हूँ। आपने भी काफ़ी स्मार्टफोन यूज़ कर लिया होगा ऑलरेडी इन 3 कलर्स में, तो आप एक बार वाइट कलर ज़रूर ट्राई करना। ये बिल्कुल वाइट नहीं है, ऑफ वाइट है, बॉडी ग्लॉसी है, शाइन करता है, लेकिन चीप नहीं लगता, बहुत ही प्रीमियम लगता है ये फ़ोन। एंड आपको ऐसा लगेगा कि ये ग्लास का बॉडी है। एंड गाइस इसके चारों तरफ जो मेटल यूज़ किया गया है ना, ये भी ऑफ वाइट कलर के साथ बहुत अच्छे से जाता है, परफेक्टली कॉम्प्लीमेंट करता है ऑफ वाइट को। गाइस ग्लास एंड प्लास्टिक को लेकर बहुत से लोग कंफ्यूज्ड है, क्या अच्छा है क्या बुरा है। जो अच्छा दिखे और जो ज़्यादा टिका हो वो हमारे लिए ज़्यादा बेहतर है। अभी रिसेंटली मैंने यहाँ से Realme 3 Pro 2 बार गिरा बैक साइड की तरफ से और उसमें कुछ भी नहीं हुआ। अगर वो ग्लास होता तो शायद टूट जाता। गाइस एक स्मार्टफोन सिर्फ PUBG खेलने के लिए हम नहीं लेते, वरना K20 Realme X के बारे में हम क्यों बात करते हैं जबकि हमारे पास है Poco F1। स्मार्टफोन का लुक, बिल्ड क्वालिटी, डिज़ाइन, मॉडर्न फीचर्स जैसे पॉपअप कैमरा, नॉचलेस डिस्प्ले, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट्स वगैरह वगैरह भी मैटर करता है। Poco F1 आज भी बिक रहा है, Realme X भी बिकेगा और Redmi K20 भी। पैसा आपका है, आपको जो डिवाइस ज़्यादा अच्छा लगे, आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो फिट बैठता है वो आपके लिए सबसे बेस्ट है। गाइस फ़ोन का जो डिज़ाइन है ना बहुत अच्छा लगा मुझे। बिग डिस्प्ले मिलता है आपको, 6.5 इंच का थिक भी है, 9.3 mm पॉपअप मैकेनिज्म के कारण से थोड़ा सा ये थिक है। 190 ग्राम्स का ये फ़ोन है, लेकिन स्टिल ये हैवी नहीं लगता और ग्रिप भी आपको अच्छी मिलती है। गाइस बैक साइड में आप देखोगे कर्व डिज़ाइन है, यानी ग्रिप आपको अच्छी मिलेगी और प्लास्टिक का बॉडी होने के बावजूद भी स्लिपरी फील नहीं होता, यानी ऐसा नहीं लगेगा कि यहाँ से फिसल जाएगा। वैसे एक्स्ट्रा ग्रिप के लिए आपको कवर भी मिलता है, लेकिन बिना कवर के भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। लेकिन स्क्रैचेस का मुझे आइडिया नहीं है, कुछ दिनों के बाद मैं बता सकता हूँ इसके बारे में। बटन्स भी काफ़ी अच्छे पोजीशन में है, यानी बहुत आसानी से आप वॉल्यूम एंड पावर बटन तक पहुँच सकते हो। एंड अगर कोई इसे छू कर नहीं देखे तो उसे पता नहीं चलेगा ये प्लास्टिक का बॉडी है या ग्लास का। इस नीचे आपको चार्जिंग पोर्ट दिख रहा होगा टाइप सी, जिसे देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं एक्चुअली चाहता हूँ कि सारे स्मार्टफोन में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट हमें देखने को मिले, ताकि कभी भी हम कहीं भी ट्रैवल करें तो एक ही टाइप का केबल हमें यूज़ करना पड़े। ये जो टॉप में आपको दिख रहा है ना, ये है पॉपअप सेल्फी कैमरा। Realme के मुताबिक 2 लाख साइकिल तक ये ख़राब नहीं होगा। मतलब दिन के अगर आप 20 सेल्फीज़ लेते हो और 30 बार फ़ोन को अनलॉक करते हो, यानी 50 बार, तो 2 लाख से अगर आप इसे डिवाइड करोगे तो 4000 दिन, 365 दिन डिवाइड करते हैं तो 11 साल तक ये मैकेनिज़्म आपको धोखा नहीं देगा। गाइस अब पॉपअप कैमरा के एक और सेफ्टी मैकेनिज्म के बारे में आपको बता देता हूँ। अगर ये थोड़े ऊंचाई से गिरता है तो सेफ्टी मैकेनिज्म मोशन डिटेक्ट करके फ़ौरन कैमरा को बंद कर देगा, और अगर ये कम ऊंचाई से अचानक से गिर जाता है, यानी इतने कम समय में मोशन डिटेक्शन नहीं हो पाता ठीक से, तब भी इसके कैमरे पे लगा है सफ़ायर ग्लास। गाइस डिस्प्ले में ना कोई नॉच है ना कोई होल है, फुल HD प्लस सैमसंग एमोलेड फुल स्क्रीन डिस्प्ले बहुत ही शानदार लगता है, एकदम गजब। एंड गाइस एमोलेड डिस्प्ले है तो अब आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी मज़ा ले सकते हो। डिस्प्ले काफ़ी सुंदर है, ब्राइट है, कलर्स भी काफ़ी अच्छे हैं एंड व्यूइंग एंगल्स भी मुझे अच्छा लगा। कुछ और डिटेल मैं रिव्यू वीडियो में आपके साथ शेयर कर दूंगा। ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट सेंसर मॉड्यूल फ्रॉम गोटेक्स मुझे क्विक लगा, ज़्यादातर टाइम ये एक्यूरेट था, लेकिन कुछ दिनों के बाद मैं एग्जैक्टली आपको बता पाऊंगा, क्योंकि इनिशियली सब कुछ अच्छा लगता है, कुछ दिनों के बाद ही पता चलता है कहाँ पे प्रॉब्लम है।
गाइस Realme X में मिलेगा आपको स्नैपड्रैगन 710। बहुत से लोग डिसअपॉइंट हुए थे 710 सुनकर, फाइनली 710 मिल रहा है। एंड मैं ये कहना चाहूँगा कि कुछ महीने पहले मैंने Realme 3 Pro ख़रीदा था 14,000 रुपये में, और कुछ महीने के बाद 17,000 रुपये में Realme X। सीरियसली ये एक अच्छा डील है और मुझे कोई भी डिसअपॉइंटमेंट नहीं फील हो रही है। 17,000 रुपये में ये टोटल पैकेज जो भी ऑफर करता है Realme X, ये एक अच्छा डील है। गाइस स्नैपड्रैगन 710 के साथ गेमिंग एक्सपीरियंस आपका एक्सेलेंट होगा, बिल्कुल फ्लैगशिप प्रोसेसर जैसा, ऐसा तो नहीं बोलूँगा, लेकिन आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगी, आप दुखी नहीं होगे। पबजी मैंने इसमें खेल कर देखा, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई एंड ना ही इनिशियली मुझे कोई हीटिंग इशू देखने को मिला। तो गाइस अगर आप हीटिंग इशू, गेमिंग के बारे में, रैम मैनेजमेंट के बारे में, परफॉर्मेंस के बारे में, बैटरी चार्जिंग के बारे में जानना चाहते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि वीडियो अपलोड करने के साथ ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। गाइस आपको पता ही होगा कि 2 सिम आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। माइक्रो SD कार्ड का कोई स्लॉट नहीं है। 128 GB बहुत होता है, लेकिन 256 GB का माइक्रो SD कार्ड आप 8,000 रुपये के स्मार्टफोन में भी लगा सकते हैं। तो यहाँ आपको लिमिटेशन मिलता है और यहाँ आपको डिसअपॉइंटमेंट होगी। गाइस पॉपअप AI सेल्फी कैमरा है, सोनी IMX471 सेंसर 16 मेगापिक्सल का। एंड रियर कैमरे की बात करूँ तो मेन सेंसर है 48 मेगापिक्सल का विथ सोनी IMX586 सेंसर, आपको पता ही होगा, और बोके शॉट्स के लिए 5 मेगापिक्सल का कैमरा। तो हम इसके स्टॉक कैमरे से भी बहुत सारे शॉट्स लेने वाले हैं, स्लो मोशन वीडियो भी रिकॉर्ड करने वाले हैं। Realme 3 Pro के साथ इसे कंपेयर भी करेंगे और साथ में इसमें Gcam भी इंस्टॉल करके देखेंगे। तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा देना। गाइस अब कैमरा के कुछ फीचर्स के बारे में आपको बता दूं। सुपर नाइट स्केप आपको देखने को मिलेगा, साथ में क्रोमा बूस्ट, 960 FPS स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, 4K वीडियो रिकॉर्डिंग आप 30 FPS तक कर सकते हैं, और आपको मिलेगा इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन भी। 6.5 इंच के स्मार्टफोन के साथ आपको Realme ऑफर करता है 3765 mAh की बैटरी। ये सीरियसली मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगा। एटलीस्ट 4200 4300 mAh की बैटरी होनी चाहिए थी। क्या सुबह फुल चार्ज करके रात को अगर हम 9 या 10 बजे घर लौटे तब तक हमारा काम चल जाएगा। गाइस अब कुछ सेंसर्स के बारे में भी आपको बता देता हूँ। जियो मैग्नेटिक सेंसर, एक्सेलरेशन सेंसर, जायरोस्कोप, लाइट एंड डिस्टेंस सेंसर आपको देखने को मिल जाएगा। गाइस 2 और इम्पॉर्टेंट बात आपको बता दूं, डॉल्बी एटमॉस सराउंड साउंड का सपोर्ट आपको मिलेगा। वाइड वाइन L1 सर्टिफिकेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा Realme X में। गाइस Realme X के साथ आपको मिल जाएगा पाई बेस्ड ColorOS 6 जून के सिक्योरिटी पैच के साथ, और ColorOS 6 के सारे लेटेस्ट फीचर्स जैसे थीम स्टोर भी आपको देखने को मिल जाएगा। साथ में बोथ साइड नेविगेशन जेस्चर, लॉक स्क्रीन मैगजीन वगैरह भी देखने को मिल जाएगा। 17,000 रुपये में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट पॉपअप कैमरा, स्नैपड्रैगन 710, 128 GB स्टोरेज, 6.5 इंच का एमोलेड स्क्रीन, वूक चार्जर 3.0, 48 मेगापिक्सल का कैमरा। क्या लग रहा है आपको Realme X कैसा डील है? मैं ये बोलूँगा Realme X बहुत ही अच्छा डील है। वैसे आपके पास ऑप्शन है लाइक Vivo Z1 Pro 15,000 रुपये में, ट्रिपल कैमरा, 5000 mAh की बैटरी भी। तो गाइज क्या आप चाहते हो कि Realme X एंड Vivo Z1 Pro के बीच में कुछ वीडियोज़ बनना चाहिए स्पीड टेस्ट या बैटरी टेस्ट के बारे में, या फिर कैमरा के बारे में? मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। All the choices you made, did you make them again? All the lies that you told, did you believe in them?